अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अब्दुल हफीज़ साजिद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल उमर ऑटो सर्विस एंड मैकेनिकल वर्कशॉप। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हम आपको दिल की अथाह गहराइयों से खुशआमदीद कहते हैं। साथ ही आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो अच्छी लगे तो उसको ज़रूर शेयर किया करें। उम्मीद करता हूँ कि पूरी दुनिया में जहाँ कहीं भी आप होंगे खैर से होंगे और मेरी दिली दुआ है कि अल्लाह ताला हमेशा आपको अपनी हिफ़्ज़-ए-मान में रखे, अल्लाह ताला हमेशा आपको खुश रखे, आबाद रखे, शाद रखे। तो दोस्तों आजकल बारिशों का सिलसिला जारी है, बारिशों का मौसम है, तो अक्सर मोटरसाइकिल जो है वो बारिश में चलते चलते बंद हो जाते हैं, या अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि हम मोटरसाइकिल रात को बाहर खड़े करते हैं। कुछ ऐसे भी भाई हैं जिनके पास ये छत नहीं होती और मोटरसाइकिल बाहर खड़ा कर देते हैं और सुबह क्या होता है मोटरसाइकिल स्टार्ट नहीं होता। तो पहले मैंने इस टॉपिक पे वीडियो बनाई है कि अगर मोटरसाइकिल आप बारिश में चलाना चाहते हैं तो आपने क्या क्या तदबीर असल जो है ना तदबीर इख्तियार करनी है। इंशाल्लाह उस वीडियो का भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको भी देख सकते हैं कि अगर बारिश में आप मोटरसाइकिल चलाना चाहते हैं तो आपने क्या क्या करना है जिसकी वजह से हमारे मोटरसाइकिल जो है वो बारिश में मसला ना करे, वो बारिश में चलता रहे। तो आज की वीडियो में हमने ये सीखना है कि अगर मोटरसाइकिल पानी में खड़ा रहा या मोटरसाइकिल के ऊपर बारिश होती रही है तो पानी उसके अंदर चला गया और वो मोटरसाइकिल स्टार्ट नहीं हो रहा, तो उसको कैसे ठीक करना है। और अगर आप घर में भी है, मैकेनिक आपसे दूर है, तो अक्सर को आज ये मसला बन जाता है, वर्कशॉप दूर होती है या आप किसी देहात या पिंड में या किसी ऐसी जगह पे होते हैं जहाँ पर मैकेनिक नहीं होता, तो आपने उसको ठीक करना है। तो कैसे ठीक करना है, कौन कौन सी चीज़ आपने चेक करनी है जिससे आपको मालूम हो सके कि हमारे मोटरसाइकिल को कहाँ पर फॉल्ट है। तो इंशाल्लाह मैं इस वीडियो में एक मोटरसाइकिल हमारे पास अभी आया, उसको यही प्रॉब्लम है, वो बंद होकर आया, वो कह रहे थे कि रात को बारिश में खड़ा किया है और सुबह ये स्टार्ट नहीं हो रहा। तो उसको इंशाल्लाह आप चेक करते हैं मुकम्मल तफसील के साथ कि कहाँ कहाँ पर पानी जा सकता है या कहाँ कहाँ पर फॉल्ट बन सकता है जिसकी वजह से मोटरसाइकिल स्टार्ट नहीं होता। तो वीडियो आप पूरी देखेंगे तो इंशाल्लाह आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और सीखते हैं कि मोटरसाइकिल को बारिश में खड़ा रहने के बाद कैसे स्टार्ट करना है। तो दोस्तों ये है मोटरसाइकिल जिसको ये प्रॉब्लम है, उन्होंने रात को इसको बाहर ही खड़ा रखा है, ये देख सकते हो। ऊपर से इसकी सफाई भी काफ़ी हो चुकी है। तो अभी वो लेकर आए हमारे पास, वो कहते हैं उस्ताद जी हमें ये चेक करके दो कि ये स्टार्ट नहीं हो रहा। अगर इसके अलावा कोई मोटरसाइकिल बंद होकर आता है तो उसका तरीक़ाकार ये है कि सबसे पहले आप उसका फ्यूल चेक करेंगे कि पेट्रोल आ रहा है या नहीं आ रहा। लेकिन इसको वो प्रॉब्लम नहीं, इसलिए मैं वो चेक नहीं कर रहा। वैसे आपको बता रहा हूँ तरीका, अगर कोई वैसे मोटरसाइकिल आता है जी बंद हो गया तो उसका पहले ठीक तरीका ये कि आप उसका फ्यूल चेक करें और उसके बाद आप दूसरे स्टेप पर जाएंगे। लेकिन इसको वो मामला नहीं, क्योंकि ये उन्हें रात को ठीक खड़ा किया था, स्टार्ट खड़ा किया था और सुबह स्टार्ट नहीं हुआ, इसलिए इसको फ्यूल का प्रॉब्लम नहीं हो सकता, इसको कोई और ही प्रॉब्लम होगा, वो आप देखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों तरीकाकार ये होता है कि आप मोटरसाइकिल का प्लग खोल लें। प्लग जो होता है ना वो खोलने से ये होता है कि हमारी किक जो होती है वो आसानी के साथ एक तो लग जाती है क्योंकि प्रेशर कम हो जाता है, दूसरा हमें प्लग जो है वो देखने को मिल जाता है कि प्लग की क्या कंडीशन है। तो प्लग जो है वो ठीक ही है, इतना इसकी हालात ख़राब नहीं है। तो दूसरे स्टेप पर हम इसका करंट चेक करेंगे। तो करंट चेक करने के लिए ये जो हमारी वायर होती है इसको आप ये थोड़ी सारी ज़ख्मी आप प्लास की मदद से या नोज़ प्लास है उसकी मदद से पकड़ लें। घरों में अक्सर प्लास होता है, आप उसकी मदद से पकड़ लें ताकि आपको करंट ना लगे। बाज़ औक़ात यहाँ से करंट भी लगता है। तो ये आप किक लगा रहे हैं लेकिन करंट नहीं आ रहा, तो सोच ऊपर से ऑफ था, लेकिन अब हम इसको ऑन कर लेते हैं, देख लेते हैं शायद इसलिए मामला। तो स्विच भी हमने ऑन कर लिया लेकिन इसका करंट नहीं आ रहा। तो इसको जो भी फॉल्ट है वो करंट का है और किसी चीज़ का नहीं। अब हमने करंट चेक करना है कि कहाँ से इसके करंट को प्रॉब्लम बनी है जिसकी वजह से मोटरसाइकिल स्टार्ट नहीं हो रहा। तो अगर करंट होता तो उसके बाद हमने इसका कार्बोरेटर वगैरह चेक करना था, या हमने ये पेज खोल कर पानी निकालना था, या बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कार्बोरेटर मुकम्मल खोल कर चेक करना पड़ता है। लेकिन वो रीज़न बाद का है, सबसे पहले हम इसका करंट देखेंगे करंट क्यों नहीं आ रहा। तो उससे पहले आपने दोस्तों ये इसका जो दायाँ टापा होता है ना इसको आपने उतारना है। ये जो चाइना मोटरसाइकिल होते हैं इनका अक्सर सीडीआई यूनिट वगैरह सब इसी साइड पे होता है। तो टापा खोलने के लिए आप चाबी लगाएं, थोड़ा सारा इसको अंदर की तरफ धकेलें और दाईं तरफ आप इसको मोड़ेंगे तो ये हमारा लॉक खुल जाएगा और टापे को आपने आराम के साथ ऐसे उतार लेना है। तो टापे को आप साइड पे कहीं रख लें ताकि ये टूट ना जाए। तो ये होती है इसकी दोस्तों सीडीआई यूनिट जिसका करंट के साथ तल्लक होता है
और ये हमारी जो वायर होती है ये नीचे से करंट लेकर आती है जो मैग्नेट वाली होती है। तो सबसे पहले इसका ठीक तरीका ये कि आप जहाँ से करंट हमारा पैदा होता है, जहाँ से करंट बनना शुरू होता है, आप वहाँ से चेक करना शुरू करेंगे। उसके बाद स्टेप बाय स्टेप देखते जाएंगे। पिछले दिनों मुझे एक भाई ने जर्मनी से भी कॉल की थी, तो उनका भी यही कुछ करंट का इशू था। तो वो पूछ रहे थे कि उस्ताद जी कौन सा आला होता है जिसके ज़रिए हम करंट चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों जो बड़े मैकेनिक होते हैं, जब बड़ी वर्कशॉपें होती हैं, उनके पास ऐसे आलात मौजूद होते हैं जिसके ज़रिए वो चेक कर सकते हैं कि फ़ॉल्ट कहाँ पर है। लेकिन हमारे यहाँ ये जो छोटे मैकेनिक है, हम भी छोटों में शामिल है, हमारे पास ऐसा आला कोई भी नहीं होता जिसके ज़रिए हम ऐसे लगाएं और हमें मालूम हो जाए कि इसका फ़ॉल्ट कहाँ पर है। हमने करंट अपने तजर्बे के तहत चेक करना होता है। तो वो कैसे चेक करना है वो आपके साथ शेयर करने वालों, जो आम आदमी को भी इंशाल्लाह उससे फ़ायदा होगा, और जो मेरे मैकेनिक है जिनको करंट के मामले में नहीं मालूमात उनको भी फ़ायदा होगा। तो एक आपके पास ये वायर का टोटा होना चाहिए, कोई भी आप ले लें, घर में भी हो सकता है। अगर मैकेनिक है तो उनके पास तो बड़ा होता है, कोई भी तार का टोटा आपके पास एक होना चाहिए। सबसे पहले आपने करना, ये जो हमारी नीचे से वायर आ रही है उसमें से ये एक तार होती है, ये आपने कलर ज़रूर नोट करना है, फुल ब्लैक, और उसके ऊपर ये सुर्ख रंग की जो है वो पट्टी होगी, नज़र आ रही है। इस तार को आपने यहाँ से उतार लेना है। तो ये पुराने मोटरसाइकिलों के ऐसे टांके लगे होते हैं, अगर नया मोटरसाइकिल होगा तो उसकी यहाँ पर लुप्पी नुमा होती है, वो आपने उतार लेनी है, ठीक है। तो ये पुराने मोटरसाइकिलों के ऐसे जोड़ी लगे होते हैं, तो इसलिए इसका भी ये जोड़ सिस्टम था, हमने वो उतार लिया, आज़ाद कर लिया। अब हमने ये तार इसके साथ ऐसे अटैच कर लेनी है। अटैच करने के बाद आप इधर से किक लगाएंगे और इस वायर को बॉडी के साथ टच करेंगे ताकि हमें मालूम हो सके नीचे से करंट आ रहा है या नहीं आ रहा। तो हम किक लगाते हैं, इसलिए हमने प्लग खोल लिया ताकि हमें किक लगाने जो है वो आसान हो जाए। तो ऐसे आप किक लगाएं तो आप देख सकते हैं कि नीचे से करंट आ रहा है, यानी कि इसको नीचे से फाल्ट नहीं है, नज़र आ रहा है। ये हल्का सा शोला लगा रहा है, नज़र आ रहा है दोस्तों। अब हमको नीचे जाने की फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है। अगर ये शोला ना लगाए तो फिर समझिए कि हमारे मैग्नेट के अंदर जो गुटका कोयल होती है वो काम नहीं कर रही, फ़िलहाल वो काम कर रही है, ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं ये अपनी यूनिट पे, तो इसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से हम इसको आज़ाद कर लेते हैं, ये उन्होंने बांधा हुआ है इसको। तो इसका तरीका एक तो ये है कि आप ये यूनिट उतारें, अगर आपके पास कोई और यूनिट पड़ी है तो आप वो लगाकर चेक कर लें। ये दोस्तों ये जो दूसरी तार इसकी उतरी है, ये चाबी सोच वाली किसी ने पहले ही उतारी है। इसका कलर होता है फुल ब्लैक, और उसके ऊपर ये सफ़ेद रंग की पट्टी होती है। ये आपने याद रखना है, अगर आपकी चाबी गुम हो गई तो आपने ये तार उतारनी है। तो फ़िलहाल हम ये ग्रिप उतार लेते हैं और कोई और CDI यूनिट लगाकर चेक कर लेते हैं कि इसमें फ़ॉल्ट है या किसी और चीज़ में। तो दोस्तों ये मैं लेकर आया हूँ, हमारे पास ये क्रॉन लिफान की CDI यूनिट पड़ी है, इसको आप लगाते हैं, चेक करते हैं। इसमें दो किस्म की CDI यूनिट होती है, एक ये सिंगल वाली होती है और दूसरी डबल वाली होती है। तो इसमें जो लगी है आपने वो लगानी है, और लगाने का इसका बहुत ही आसान तरीका है। ये ऊपर इसके लॉक है और ये भी इसकी लॉक जगह बनी है, तो इस पर आपने इसको ऐसे लगा देना है। इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। तो ये लगाने के बाद आप पहले इसका करंट देखेंगे कि करंट आया है या नहीं आया। अगर इसका मसला हुआ तो करंट आ जाएगा, अगर इसका मसला नहीं हुआ तो फिर हम अगले स्टेप में देखेंगे कि इसको क्या रीज़न है। तो दोस्तों यूनिट अब हमने लगा लिए, तो अब हम इसका करंट चेक करते हैं आया है कि नहीं आया। तो दोस्तों देख सकते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह करंट इसका आ गया, नज़र आ रहा है आपको कैमरे में। तो इसको जो फॉल्ट निकला है वो इसी यूनिट का था, क्योंकि यहाँ से इसके अंदर पानी गया और ये जो हमारी यूनिट है ये शॉर्ट हो चुकी है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिक चीज़ होती है, इसके अंदर सर्किट होता है, तो ये ख़राब हो चुकी है जिसकी वजह से इसको करंट नहीं आ रहा था। अगर इस यूनिट लगाने के बाद भी करंट ना आता तो फिर हमने क्या करना था, ये हमारी प्लग वाली एडिशन कोयल होती है, हमने इसको चेक करना था। उसको कैसे चेक करना होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। उसका प्यारे भाइयों ये तरीका होता है कि ये जो हमारी तार है ना फुल ब्लैक है, और ये इसके ऊपर ये एक कलर होता है सब्ज़ नुमा, इसके अंदर हमने करंट चेक करना होता है। इसको आपको बता दूं ऐसे उतार कर ना, ये जो हमारी वायर है इसको हमने लगा कर इसके साथ चेक करना है।
अगर ये करंट दे रही है तो फिर समझें कि वो करंट नहीं देती, तो फिर आपने वो तब्दील करनी थी। तो फ़िलहाल अल्हम्दुलिल्लाह हमारा फॉल्ट इसी में निकल चुका है। तो हम अब इसका प्लग लगाते हैं और इसको स्टार्ट करते हैं कि स्टार्ट होता है या कुछ गड़बड़ करता है। तो गैप इसका जो है वो बराबर कर लें और उसके बाद हम इसको इंशाल्लाह किक लगाते हैं, ठीक है ना। तो ये जो मैंने आपको तरीका बताया है करंट चेक करने का, ये बहुत ही आसान तरीका है। अगर यहाँ पर भी करंट आ रहा है, आप ये CDI यूनिट तब्दील करते हैं, उसके बाद भी करंट नहीं आता, तो फिर वो जो छोटी प्लेंसर कोयल होती है ना प्यारे भाई, आपने उसको भी देखना है। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि वो ख़राब हो जाती है या वो टूट जाती है, जिसकी वजह से करंट नहीं आता। तो प्लग हम इसका लगाते हैं, टाइट करते हैं और उसके बाद इसको किक लगाते हैं कि ये क्या करता है। तो करंट के मुतल्लिक़ उम्मीद है आपको फॉर्मेशन जो है वो मिल गई होगी। मज़ीद आपको दोबारा बता देता हूँ कि सबसे पहले अगर कोई मोटरसाइकिल आता है इस तरह का करंट का इशू है, आप चाबी स्विच की तार उतार लिया करें, क्योंकि अक्सर औक़ात ऐसा भी होता है कि चाबी स्विच जो होता है उसके अंदर पानी चला जाता है तो मोटरसाइकिल स्टार्ट नहीं होता। ये जो मैंने आपको तार बताई है ना, ये फुल ब्लैक और सफ़ेद इसके ऊपर लकीर है या आप पट्टी बोल सकते हैं, ये वाली आपने सबसे पहले उतार कर करंट देखना है। अगर स्विच का इशू हुआ तो वो मोटरसाइकिल स्टार्ट हो जाएगा। अगर उसके बाद भी नहीं होता तो जो मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया कि पहले आपने ये तार के अंदर चेक करना है करंट आ रहा है या नहीं आ रहा, उसके बाद आपने ये CDI यूनिट तब्दील कर लेनी है। अगर उसके बाद भी नहीं आता तो फिर आपने इस तार में करंट चेक करना है, ये वाली में कि करंट आ रहा है या नहीं आ रहा। अगर नहीं आता तो फिर आपने प्लेंसर कोयल जो है वो चेक करनी है। अगर यहाँ पर करंट आ चुका है तो आगे नहीं जा रहा, तो फिर आप समझिए कि हमारी प्लग वाली कोयल ख़राब है। तो अभी हम इसकी किक लगाते हैं और देखते हैं कि इसका मसला हल हुआ है कि नहीं हुआ। तो देख सकते हैं दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह ये स्टार्ट हो चुका है। तो इसको मामला यही था जो हमने निकाला है। तो मोटरसाइकिल की पिकअप जो है वो भी ठीक है, तो हालांकि इसकी चौक वगैरह भी नहीं, लेकिन उसके बावजूद भी ये स्टार्ट हो गया। तो इसको जो मेन फॉल्ट था वो CDI यूनिट का था। तो मज़ीद मैंने आपको और भी कुछ चीज़ें बता दी हैं जो आपके नॉलेज में इंशाल्लाह इजाफ़ा होगा। और उसके बाद आपने अच्छी तरह से यहाँ पर टेपें कर देनी। अगर सोच ठीक है तो आप इसका कनेक्शन साथ कर दें, अगर नहीं सही तो आप इसको काट सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपके लिए मुफीद होगी, आपने बहुत कुछ इस वीडियो के मतलब सीखा होगा। अगर मज़ीद भी मेरे समझाने में आपको किसी चीज़ में कमी कोताही रह गई हो तो आप मेरे भाई हैं, कमेंट के ज़रिए मुझसे पूछ सकते हैं। मैं इंशाल्लाह पहले भी आपको गाइड करता हूँ, पीछे भी इंशाल्लाह गाइड करूँगा। तो अगर आपने अभी तक भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन को दबा दें। तो इसी के साथ हमारी वीडियो का इख्तिताम होता है। इंशाल्लाह मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।